टू माई शॉर्ट मिनी ब्लॉग। तो गाइज इसका जो एलसीडी है चेंज करना पड़ेगा, तो इसको मैंने चेंज कर दिया है। उसके बाद मुझे लग जाता है भूख, तो मैं खाने लगता हूँ ये थुप्पा। थुप्पा खाने के बाद ये देखता हूँ कि V30 का एलसीडी आता है जो सपोर्ट ज़्यादा नहीं करता है, तो इसको मैंने नया लेके चेक करा हूँ तो अच्छे से चलने लगा है। तो आप सबको वो वीडियो नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि उसका जो वीडियो है मैंने क्लिप डिलीट की क्या हो गया था, इसी के कारण से ये डाल नहीं पाऊँगा। तो हमारा एलसीडी जो था ओके तरीके से चल रहा था। होप करता हूँ गाइस वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो गाइस बाय।